नमस्कार दोस्तों, ये कोका पाउडर जो आप देख रहे हैं इसका उपयोग हम तकरीबन केक बनाने में या ब्रेड बनाने में करते हैं दोस्तों। लेकिन क्या आप जानते हैं ये आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक होता है दोस्तों। जी हाँ, इसमें केमिकल भरा होता है दोस्तों। चॉकलेट का फ्लेवर तो इसके अंदर डला हुआ है, लेकिन ये सभी सारे केमिकल होते हैं दोस्तों, जो कि एक कोका का स्वाद देते हैं और आपको शरीर को कमज़ोर करते हैं दोस्तों। तो इसका सेवन आप शौक़ के तौर पे ले, इसे एक आदत ना बनाएं दोस्तों, नहीं तो आपका शरीर बर्बाद हो जाएगा दोस्तों और आप किसी काबिल नहीं रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।